हाय, मैं गुओ। कल रात हम लोग मिले थे, तुमने हमारी मदद की थी और मेरा भाई भी मेरे साथ था। जानता हूँ। थैंक यू सो मच हमें होटल तक लाने के लिए। अगर तुम्हारे पास वक्त है तो हम तुम्हें डिनर पर बुलाना चाहते हैं, थैंक्स कहने के लिए। क्या तुम आ सकते हो?